उत्तर प्रदेश से अभी मौसम को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। आपको बता दें, बदलते मौसम को लेकर यूपी में अलर्ट जारी किया गया है। 14 जिलों में भारी बारिश और बिजली गिरने की आशंका जताई गई है। तो चलिए जानते कि भारी बारिश भयंकर तूफान के साथ किन किन जिलों में बिजली गिरने की आशंका जताई गई है। वीडियो में देंगे हम आपको पूरी जानकारी। वीडियो को अंत तक देखें और चैनल पर आए हो पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको बता दें, विभाग की ओर से यूपी में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। कई दिनों से मौसम में अचानक से बदलाव